हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बिना चाशनी के और बिना चीनी के। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 100 ग्राम खजूर लेंगे, उनको चाकू की हेल्प से काट कर उनका बीज अलग कर देंगे और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, ताकि जब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे तो ये अच्छे से पिस जाएंगे। आसानी से इनको पीसने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से छील छील कर हम इसके सारे बीज निकाल लेंगे और बीजों को रख देंगे साइड में। और तैयार होने के बाद मिक्सी में डाल के और इसको ग्राइंड कर लेंगे। हमें घी वगैरह कुछ नहीं डालना है, सूखे हमें इनको ग्राइंड करना है। ये पीस कर तैयार कर लिया है मैंने। अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लेंगे और उन सबको एक पैन में घी डालेंगे और सबको डालकर सोटे कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम, किशमिश और सूखा नारियल और खसखस ली है। आपको जो पसंद हो आप वो यूज कर सकते हैं। सबसे पहले घी में बादाम डाल देंगे और अच्छे से इसको थोड़ी देर रोस्ट करेंगे। फिर सारे काजू, किशमिश और हमारा जो सूखा नारियल था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। किशमिश को हम सबसे लास्ट में ऐड करेंगे, क्योंकि किशमिश है ना बहुत जल्दी जल जाती है, इसलिए हम पहले बाकी ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे और किशमिश को सबसे एंड में डालेंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करने में कम से कम हमें 2 मिनट लग जाएगी। गैस की फ्लेम लो पे रखेंगे और इनको रेगुलर चलाते रहेंगे। अगर हाई पे करेंगे या मीडियम पे रोस्ट करेंगे तो हमारे ड्राई फ्रूट्स जल जाएंगे, और ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो लड्डू में कड़वाहट आएगी फिर ड्राई फ्रूट्स की। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। रेगुलर चलाते रहेंगे, बीच में छोड़ना नहीं है, नहीं तो हमारे ड्राई फ्रूट्स जल जाएंगे। इनको रोस्ट करने के बाद हम एक प्लेट लेंगे और उसमें निकाल लेंगे। फिर उसी पैन में हम 1 टेबलस्पून घी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम लो पे रखेंगे और हमारा जो पिसा हुआ खजूर था ना वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये बहुत ज़्यादा टाइट है, हम इसे लगातार चलाते हुए और भूनेंगे घी में। इस तरीके से चलाते रहेंगे लगातार। शुरुआत में ये देखने में बहुत ज़्यादा टाइट लग रहा है, लेकिन जैसे ही रोस्ट होएगा घी में हम इसे भूनेंगे तो ये इस तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा। फिर हमारी जो पोपी सीड्स थी, खसखस, वो इसमें डाल देंगे लास्ट में। हम इनको ड्राई फ्रूट्स के साथ रोस्ट नहीं कर रहे थे खसखस को, तो हम यहाँ पे लास्ट में इसको डाल देंगे और इसमें मिक्स कर लेंगे खजूर में। ये मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है और हम अब गैस को ऑफ कर देंगे और हमारे जो रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट्स थे वो इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अच्छे से मिक्स करेंगे जब भी सारा मिश्रण एक साथ होएगा और अच्छे से लड्डू बन पाएंगे। तो इस तरीके से सारे ड्राई फ्रूट्स को और खजूर का जो पेस्ट बनाया था हमने, उसको रोस्ट किया था, उसको अच्छे से मिला लेंगे और एक चॉपिंग बोर्ड पे निकाल लेंगे। 1 मिनट ठंडा होने देंगे और उसके लड्डू बना लेंगे। लड्डू आप अपनी पसंद से कोई भी आकार के बना सकते हैं, छोटे या बड़े। इस तरीके से इजी वे में लड्डू बन जाएंगे और आप भी बनाओ, खाओ, पियो और मज़े करो। और बाकी तो सब मोह माया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।